सो है गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं आपका अपना रायक वाली ब्लॉग से ज़्यादा करते हैं स्वस्थ मस्त हैं गाइस। अभी देखिए शाम का 5 बज चुका है और देखिए अभी हम लोग ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हो। मेरे साथ देखिए देवांशी और नंदी दोनों हैं और फिलहाल अभी हम लोग घर में हमारी एक चीज़ आ चुकी है मस्त। ये रखिए, देखिए बॉक्स रखा हुआ है, ये पापा लाए थे और मम्मी। तो देखिए इससे हम लोग क्या बनाने वाले हैं, दिखाएंगे आपको क्या है इसके अंदर। चलिए तो देख लेते हैं। देवांशी ओपन करें, कहाँ जा रहे हैं? हाँ, तो ये लोग ओपन करेंगे। हाँ? मैंने दादू से पूछा था, दादू ने खुल के दिखाया था, बस लगा दो मुझे तो। हाँ तो गाइस चलिए फटाफट बने रहिए ब्लॉग में। देखिए क्या आ चुका है हमारे घर में। ये है बजाज कंपनी का। बजाज का है। खोलो। ओपन करते हैं, चलो। इसमें बता दादी। हाँ 4 डिब्बे आते ना, 3 होते इसमें, एक ये। गाइस तो ये है बजाज कंपनी का जूसर और मिक्सर। देखिए ये है मिक्सर, इससे भी हम लोग, ये देखिए बजाज कंपनी मिक्सर। पहली बार आता वो टूट गया था, तो ये नया आ गया है अभी। वो इसके हैं जार, ये देखिए एक जार ये है। ये छोटा वाला वो जिसमें मसाले पिसते, तो मसाले के लिए है। हाँ ये मसाले के लिए जी। देखो मम्मा ये का जूसर जो है ना, जहाँ में जूस बन जाता ही। जो मग्गा दो, जो मग्गा जूस के लाने, डैडी। जो काय के लाने है। जूसर जो नहीं है, चटनी मटनी के लाने हैं। मम्मा ये चटनी पीस ले। जे है जूसर, जा है जूसर। कौन सा? जो ये ढक्कन है, ये कैप है इसके। कैप लगा दे। तो गाइस इसमें बढ़िया हम लोग बनाने वाले हैं जूस। अभी संतरा का, संतरा आ चुके हैं। चलिए तो फटाफट संतरे ले आते हैं और जूस बनाते हैं। संतरे। तो गाइस अभी हम लोग बना रहे हैं मौसम्बी का जूस। और देखिए ये काट में, डैडी इसका जूस मौसम्बी नहीं है, संतरा है लेकिन जो कच्चा है अभी। डैडी हम तो सुखाएंगे। तो तुम खा लो, हम जूस भी बनाएंगे मिक्सी से। क्यों? मिक्सी से बनाएंगे, जूसर से। जूस अपनी नई मिक्सी है ना, अपनी नई मिक्सी आ गई उससे। वो अभी देखिए ये नंदनी देखिए खा रही है। मैंने इससे बोला जूस बनाया, तो जी ऐसे गप्पा गप खा रही है। वो भी खा लेंगे, जूस कैसे बनाएंगे? तो अभी एक और रखा है, उसका बनाएंगे अपन। उसका मैं नहीं खा लूंगी, मैंने एक में ही खा ले रही है, वो खा रही है। खा लो, तुम खा लो। दूसरे रखे हैं, बहुत खट्टा है। बस बस बस। हाँ देखिए गाइस मोहिनी झाड़ू लगा रही है अभी, रोज छिकला। खा लिए गाइस जो देखो संतरा मंतरा खा के ऊपर आके बैठ गई है हमारे। दादी तरबूज। तरबूज जूस बना रहे हैं, जूस पियो बढ़िया। नहीं मिक्स संतरा का भी और और संतरा आम का भी। हाँ? आम का। आम का? हाँ आम का प्लीज। आओ आम को पी लियो। और संतरा का। ठीक है। और गाइस यहाँ देखिए इस तरबूज भी मस्त कट गया है नंदनी के लिए और देवांशी के लिए। देवांशी देखिए नाच रही है मेरे पीछे। लो खा लो, लाल लाल तरबूज। दीदी भी खा रही? नहीं तुम खा लो, एक पीस तो खिलाई देना। एक पीस खा लें दो। नहीं हम एक पीस भी नहीं। हाँ तुम खा लो, थोड़ा टुकड़ा भी खाने देंगे। तुम खा लो। हम दादू तो से चाय खा पी रहे हैं, लेना। चाय बन रही है, हम पिएंगे। आने वाला राज्य कौन सा है? असम। आपको पता था? पता था मैं तो। फेल हो गई। अच्छा चलो जी बताओ, अपने शरीर में कितनी हड्डियां होती? पुराना कार्ड है शादी का वो तो। हाँ? अपने शरीर में कितनी हड्डियां होती? अभी हमने गिनी नहीं है। नसें? गिनी नहीं है। नसें 600 होती और हड्डियां 206। ठीक है। तो गाइस चाय आ गई है, आधा कप चाय है क्योंकि नंदनी ले गई है चाय। लाइट चली।
चक्का का डिब्बा उठाओ। चिकन नहीं डालना पड़ती है, गला आम है। हम क्या जाते बन जाए कैसा आम निकला था। इसका बना खराब क्यों निकला? हम खा लेंगे। अभी खाओ नहीं, फिर खा जाओगी तो जूस कैसे? नहीं थोड़ा सा। अरे यार फिर मेरा जूस कम है, फिर तुम खाओगी फिर जूस बना रहे हम तो जूस खाने के लिए तुम्हें जूस ही आ जाता है। खा लो जी कुछ नई मिक्सी भी आने की खुशी में आम रस अभी आप देख सकते हैं, काफी मजा आने वाला है। ये खाया जा रही है। मैंने खाया था तो डैडी गुस्सा कर रहे हैं। इतना सा हुआ है अभी। मत खाओ ना अभी, नहीं खा रहे। बना तो दो मैं। जाओ हैंड वॉश करा, जाओ जाओ हैंड वॉश करके आओ। जाओ जल्दी। एक तू सरा ये शक्कर है। नंदनी बस इतने से आम हो गए, ज़्यादा कम है। हाँ? कम है। नहीं सही है। हाँ अभी तो और भी है। डैडी एक बात बोलूं? हाँ कम है पर क्यों? कम नहीं है, बना तो दो। डैडी फिर संतरा का बनाना। हाँ जिस दिन ज़्यादा संतरा। डैडी हम गिलास लेके आए। हाँ? गाइस हम बोल रहे थे संतरा का बनाया, लेकिन प्लान चेंज हो गया, इसलिए आम का बना रहे हैं। पता नहीं कितना बड़ा प्रोसेस है। कर लिए अभी बंद तो जान दो। ले आओ, जाओ अपने गाड़ी ले आओ। नहीं मैं तो जगह नंदनी अपने लिए लाल कप ले आना, हम लोग ले गिलास। गुठली में कुछ है ही नहीं है। चिकला तो नहीं चला गया। कहाँ चला गया? देखो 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 कैसा बनना है, मतलब हाँ देखो मर गया। मुझे नहीं आता बनाना। कितने पे खोलोगे मिक्सी? क्या? ठीक है। थैंक यू मम्मा। थैंक यू मम्मा। ये ढक्कन गंदा हो जाना जब बनना है इसमें। क्या? ढक्कन गंदा हो जाएगा। फेल बहुत रहा। तो रस निकल गया उसका रस भी निकल गया साथ ही साथ। वही सब डैडी इतनी ना रात में। ये मिक्सी है। अब डैडी डाल रहे हैं चीनी। हाँ मम्मी से उठवा ले, आ जाओ। तेरे कटोरी निकाल दो, इसमें डालेगी चीनी। अब 1 ज्यादा मीठा मत कर 2 देना। 3 इतना मीठा? तभी तो मजा आएगा। 4 जब आप 2 आम का बनाओ तो हो गया, तो 3 गिलास बनना चाहिए ना। चलो बंद करें। रख चुका है, ये प्लग लग रहा है। अभी रुक जाओ, अभी नहीं। डर लग रहा है। तो गाइस अब बनेगा रेडी। हमारा जूस बन के रेडी हो गया। दिखाओ भैया कैमरामैन। चलिए अब इसको चलते हैं अंदर। अपन स्विच बंद कर देना, स्विच बंद कर देना उधर से, इसका रवि निकालेंगे। इधर देखिए हमारा जूस भी रेडी है। उधर मोनी सब्जी की तैयारी कर रही है और ये बन रहे हैं बेसन के आलू खाने में। ये गिलास आ चुके हैं, 1 गिलास चाय उठा लिए। तो खोलते हैं।
वाह, ये देखिए बना दी। हट नहीं हम दे रहे देखो। एक साइड इधर रखो, रखो इधर रखो गिलास, इधर रखो जी वाला गिलास। अरे ऐसे रखो ऐसे। देवांशी खाना है गिर गया आमरस। रुक जाओ। अब तो करो मैं। मुझे वो क्या रहा खाने तो बचे रहना नहीं तो काट रहा। इसमें कम हो गया, सब में इसमें लाओ। गाइस चलिए तो जी हमारा बन चुका है आमरस और सभी अब लोग चेक करेंगे। पियो, उठाओ। रुक जाओ। अरे यार मजा आवा सही में यार। दूध नहीं डाला। ये देखिए क्या मस्त ही बना है। पागल ही हो गई। पागल ही हो काफी अच्छा टेस्ट है। मुंह में देखो छिलका भी आ गया। क्या छिलका भी आ गया। तो गाइस अभी नंदनी को आम का पसंद नहीं आया तो देखिए संतरा काट चुके हैं, संतरा का ही बना रहे हैं थोड़ा। इसके लिए बनेगा खाली एक गिलास बन जाएगा, इसको दे देंगे। हाँ जल्दी फटाफट बना दे लो। इसमें डाले थे ऐसे छिकला छील के। नहीं 2 चम्मच शक्कर और फिर उसमें मिक्सी में लगा लो जार। ओके मुझे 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 सब पता है। ला इसमें लगा दो फटाफट। चलो पानी कौन डालेगा? पानी थोड़ी डालना। डालना है और क्या, वैसे बर्फ डलती है उसमें लेकिन अपना पानी डाल रहा है। नंदनी भरो। खोलो थोड़ा खोलो। अभी संतरा का रेडी हो चुका है। जो जूस है। हाँ वो जूस है, संतरा कच्चे थे। मैं ना पी। तुम ना पियो, नंदनी तो पिए ही। कौन नंदनी? तो आम निकाल ले, ऐसे निकलेगा वो। गाइस एक गिलास निकला है संतरे का जूस। ये हम लोग हट पाँव पे हटाओ। मुझे बहुत एक्साइटेड मैन हो रही है। पी लो दोनों जन, बताओ कैसा लग रहा है। कैसा है? बहुत टेस्ट। ला थोड़ा हम पी लें। तो गाइस आम का ही पी लिया, अब संतरे का पी रहे हैं। मज़ा आ गया बाकी में। तो गाइस इसी जूस के साथ इस ब्लॉग को एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे एक और नए ब्लॉग वीडियो में। और ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तक के लिए बाय।